हेलो फ्रेंड, वेलकम टू मी टेक्निकल सॉल्व। दोस्तों, आज हम देखेंगे टीवीएस एंटॉर्क स्कूटर का इंजन का जो एबनॉर्मल नॉइस है उसको कैसे सॉल्व किया जाए। दोस्तों, एंटॉर्क स्कूटर सेगमेंट में ऐसा मॉडल है जिसका एग्जॉस्ट साउंड जो है बहुत ही अच्छा है। अगर इसमें कोई एबनॉर्मल नॉइस आ जाए तो अच्छा नहीं लगता है सुनने में। चलिए दोस्तों, आज हम इसके ऊपर पूरा वीडियो बनाया है, इंजन का नॉइस कैसे सॉल्व होता है। चलिए हम इसको वीडियो आज पूरा शुरू से एंड तक देखेंगे ताकि आप लोगों को पता चले कैसे सॉल्व किया जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले जो एबनॉर्मल नॉइस आ रहा है उसको ध्यान से सुन लेते हैं। आप लोगों को पता चल गया होगा, ये जो नॉइस था ये बहुत ही एबनॉर्मल सा आ रहा था। चलो अब फाइंड आउट करते हैं ये नॉइस कहाँ से आ रहा था। दोस्तों, मैंने हेड पोजीशन को ओपन कर लिया और चेक कर लेता हूँ कैम शाफ्ट या रोकर आर्म ठीक है कि नहीं है या ज़्यादा फ्री प्ले है। आप चाहे तो टैपेट क्लियरेंस भी चेक कर सकते हो। पहले मैं इंजन ऑयल को ड्रेन कर लेता हूँ। अब मैं साइलेंसर को भी ओपन कर लूँगा, उसके बाद मैग्नेट पोजीशन को भी ओपन कर लेता हूँ। दोस्तों, यहाँ से साफ दिख रहा है 1A क्लास का जो नाट है वो बहुत ही ज़्यादा फ्री प्ले है। ये देखो दोस्तों, यहाँ से हाथ से मैं हिला रहा हूँ, बहुत ही ज़्यादा फ्री प्ले दिख रहा है दोस्तों। अब इस नाट को अच्छे से टाइट कर लेता हूँ दोस्तों। अभी रीअसेंबल कर लूँगा स्टार्टर मोटर या मैग्नेट पोजीशन को।
मैं जेन्युइन इंजन ऑयल ट्रू फॉर स्कूटर इंजन ऑयल को यूज़ करूंगा, जो कि टीवीएस कंपनी ने स्पेशली स्कूटर के लिए बनाया है। दोस्तों आप लोग भी इसको यूज़ करना, काफ़ी फ़ायदेमंद है। दोस्तों 880 ml लगता है इंजन ऑयल इंजन में, उसको मेजर जार में मेजर कर लेना है। दोस्तों बाकी 120 ml इंजन ऑयल ट्रांसमिशन पोजीशन या गियर बॉक्स में आपको देना है। अभी ट्रांसमिशन ऑयल जो है वो ड्रेन हो गया है, अभी चलो फिल कर लेता हूँ। तो ट्रांसमिशन का ऑयल का कैपेसिटी कितना है यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है। अभी चलो दोस्तों, जो पोजीशन का मैंने ओपन किया था अभी उसको कम्प्लीटली फिट कर लेते हैं। अभी दोस्तों गाड़ी को स्टार्ट करके देख लेते हैं जो एबनॉर्मल वाला नॉइस था वो कम्प्लीटली सॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। दोस्तों आप लोगों को पता चल गया होगा जो नॉइस था एबनॉर्मल वाला वो कम्प्लीटली गायब हो गया है। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ताकि ऐसी वीडियो आपके पास आती रहे।